गांव में आ गई बड़ा सा मुर्गा। गांव वाले डर गए, अरे भाई ये कौन है, पकड़ो इसे। फिर पकड़ लिया उसको, फिर चलना सिखाया, भाई ऐसे चलते उड़ते नहीं चलते। फिर खाना खिलाया, उसके बाद उसके ऊपर सवारी करने लगे। बहुत मज़ा आ रही थी मुर्गा को भी और इंसान को भी। फिर सबके साथ वो घुल मिल गया, मज़ा करने लगा और लोगों भी उसे बहुत प्यार करने लगा। अचानक से एक इंसान मिला उसे, अरे भाई साहब रो क्यों रही हो। फिर इंसान ने बताया मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है, और मुर्गा ने एक सोने का अंडा दे दिया। रोते रोते बोली, हर कोई मुझे अपने फायदे के यूज़ कर रहा है।